सिर्फ सच। उन्हें सोने और गहनों का शौक था। उनके संगीत ने फिल्मी गानों की दिशा को ही बदल दिया। मगर अफसोस, उस अजीम फनकार को सोने से जुड़ी एक ऐसी बीमारी हुई जिसने उसे दुनिया से ही रुखसत कर दिया। हम बात कर रहे हैं मशहूर संगीतकार बप्पी लहिरी की। संगीत के क्षेत्र में उनका योगदान कभी भुलाया नहीं जा सकता। लेकिन डिस्को को ट्रेंड बनाने वाला ये फनकार ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया की चपेट में आ गया और मौत से जंग हार गया। आसान भाषा में कहें तो ये नींद से जुड़ी एक ऐसी बीमारी है जो जानलेवा साबित हो सकती है। इससे पीड़ित शख्स नींद में ज्यादा खर्राटे लेता है। इसके अलावा सोने के दौरान सांस लेते वक्त कई बार सांस रुकती है और फिर चलने लगती है, जिसका कई बार पता भी नहीं चल पाता। कई बार हालात ऐसे हो जाते हैं कि सांस लेने के दौरान 10 सेकंड से लेकर 1 मिनट तक रुक जाती है और ऐसे में व्यक्ति की जान भी जा सकती है। ये तब होता है जब सांस लेने के दौरान अवरोध आ जाए। आसान भाषा में कहें तो ऐसे में नाक और मुंह के ऊपरी हिस्से में हवा भर जाती है, जिससे नाक पूरी तरह ब्लॉक हो जाती है। अब ये भी जान लेते हैं कि इस बीमारी के लक्षण क्या हैं। हर समय तनाव और थकान रहना, दिन के समय ज्यादा नींद आना, रात में सोते वक्त बेचैनी होना, सोकर उठने पर मुंह में सूखापन महसूस होना, एसिडिटी, हाई बीपी और चीजों को अक्सर भूल जाना, ज्यादा खर्राटे लेना। अगर आपके अंदर भी ऐसे कोई लक्षण हैं, तो समय रहते डॉक्टर से सलाह जरूर लें। मेडिकल साइंस में कई ऐसे नुस्खे हैं जिससे इस बीमारी से पीड़ित व्यक्ति को राहत मिल सकती है। श्री बप्पी लहिरी ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया नाम की बीमारी से पीड़ित। ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया से तात्पर्य यह है कि नींद में सोते समय सांस नली में रुकावट आ जाती है और शरीर में बोलता है ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। फेफड़ों को पर्याप्त ऑक्सीजन सांस नली में रुकावट आने के कारण नहीं पहुंचती है, जिससे धीरे धीरे शरीर के सारे अंगों पर विपरीत प्रभाव पड़ता है और अचानक हृदय गति रुकने से मौत हो सकती है। यह बीमारी सामान्यतः अधिक वजन वाले लोगों को होती है और सोते समय सारा शरीर शिथिल पड़ता है लेट जाने की स्थिति में। तो जो श्वास नली के आसपास का जो हिस्सा है और जो मसल्स है वो ढीली पड़ जाती हैं, जिसके कारण वो श्वास नली कोलैप्स हो जाती है। तो जो उसके अंदर का डायमीटर रहता है वो नैरो हो जाता है और वो नैरो होने से पर्याप्त मात्रा में हवा जिसमें ऑक्सीजन सम्मिलित रहती है वो फेफड़ों तक नहीं पहुंच पाती। तो इसके कारण मरीज की नींद पूरी नहीं हो पाती। वो चौंक कर उठता है, करवट लेता है, फिर 10 सेकंड बाद फिर सो जाता है, फिर उठता है। इस तरह ये क्रम रात भर चलता है। ऐसे मरीजों में चिड़चिड़ापन, बार बार प्यास लगना, रात में बार बार पेशाब जाने के लिए उठना, इस तरह की समस्याएं होती हैं। तो बचने के ऐसा कोई उपाय? इसके बचने के उपाय हैं। सबसे पहले तो जिनको भी खर्राटे आते हैं और जिनका वजन ज़्यादा है, मुंह सूखता है या ब्लड प्रेशर है, नींद में चौंक कर उठते हैं, ये जो सामान्य लक्षण हैं, ऐसे मरीजों को योग्य चिकित्सक से मिलना चाहिए, जो चेस्ट रोग विशेषज्ञ होते हैं या पल्मोनरी मेडिसिन एक्सपर्ट। और इसमें सामान्यतः एक मशीन का प्रयोग होता है सोते समय, जिसमें एक मास्क नाक के ऊपर लगाया जाता है और वो मशीन प्लग एंड प्ले होती है, बिजली के प्लग में लगा देते हैं। उसको CPAP बोलते हैं, कंटिन्यूअस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर। ये मशीन एक प्रेशर के साथ हवा की सप्लाई करती है, जिससे सांस नली में रुकावट नहीं आने पाती और फेफड़ों को पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन मिलती रहती है। इस मशीन के अलावा यदि कोई और भी शारीरिक संरचना में प्रॉब्लम के कारण ये बीमारी हो रही है, तो कुछ केसेस में 1-2% में सर्जरी से लाभ हो सकता है, या फिर जिस तरह से दांत। इस बीमारी का जोखिम मोटापे का शिकार लोगों और सही ढंग से नींद न आने वाले लोगों को ज्यादा रहता है। इसलिए अपनी जीवन शैली में स्वस्थ आदतों को अपनाना जरूरी है, ताकि समय रहते गंभीर रोगों की चपेट में आने से बचा जा सके। ऐसी ही रोचक खबरों के लिए द त्रिकाल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
सिर्फ सच।